अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आपका एक बार फिर खैर मकदम है। स्वागत है आपके अपने ही चैनल वसीम राजा जयपुर में। दोस्तों, आज मैं आपको एक बहुत ही अच्छा और ख़ास तौर से बहुत ही सीधा सरल नुस्खा बताने जा रहा हूं, जो कि जिन्हें सांस की बीमारी है, दमा है, खांसी है, ज़ुकाम है और जिनके सीने में बलगम जमा रहता है, उनके लिए बहुत अच्छा और सादा सा नुस्खा है। नुस्खा ये है कि आप सुहागा ले लीजिए। सुहागे को आप रोस्टेड कर लीजिए। रोस्ट कर लीजिए यानी उसको फुला लीजिए। सुहागा फुलाने का तरीका ये होता है कि आप किसी भी बर्तन में, फ्राई पैन में या तवे पे उसको आप 15-20 मिनट अगर आप उसको गर्म करेंगे तो वो सुहागा फूल जाएगा। और मुलेठी ले लीजिए आप साथ में। दोनों चीज़ें बराबर मात्रा में ले लीजिए, सुहागा और मुलेठी। ये दोनों चीज़ें आपको पंसारी की दुकान पे मिल जाएंगी। अब दवा बनाने का तरीका ये होगा कि आप सुहागे को फुला लीजिए और उसको बिल्कुल बारीक पीस लीजिए। इसी तरह मुलेठी को बिल्कुल बारीक पीस के कपड़ छन कर लीजिए और ये दोनों चीज़ें बराबर मात्रा में मिलाकर किसी एक शीशी में, कांच की शीशी हो तो बहुत अच्छी बात है, तो किसी कांच की शीशी में आप इसको महफूज रख लीजिए। और जब भी किसी को नज़ला हो, ज़ुकाम हो, खांसी हो, दमा हो, बलगम हो, तो उनके लिए लेने का तरीका ये होगा कि आप 2 ग्राम की मात्रा में 2 से 2.5 ग्राम की मात्रा यानी आधा चम्मच आप शहद के साथ इसका इस्तेमाल करें। अगर शहद नहीं है तो आप गर्म पानी के साथ इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। बच्चों के लिए ये औषधि 1 ग्राम या 1 ग्राम से भी थोड़ी कम लें तो ज़्यादा बेटर है। तो उन्हें भी आप शहद के साथ इसका इस्तेमाल कराएं। सुहागा और मुलेठी का जो चूर्ण है वो शहद के साथ दिन में 2 से 3 बार दे सकते हैं और ये आप हफ्ते 10 दिन में इसका प्रयोग करें। जिनके सीने में बलगम जमा है, बहुत गाढ़ा गाढ़ा कफ है, बड़ी परेशानी होती है उनको उसको थूकने में, निकलने में, तो उनके लिए बहुत अच्छी औषधि है, बहुत साधारण औषधि है। हल्का फुल्का ज़ुकाम हो या कैसा भी ज़ुकाम हो उसके लिए ये औषधि बहुत अच्छी है। कैसी भी खांसी हो, तर हो, सूखी हो, कैसी भी खांसी हो उसके लिए बहुत मुफीद है। और जिनका सांस भरता हो, सांस लेने में परेशानी आती हो, उनके लिए भी ये दवा बहुत ही शानदार है। तो बड़ा ही अच्छा और सीधा सा नुस्खा है और ये नुस्खा मैंने डॉक्टर अजीत मेहता की किताब है स्वदेशी चिकित्सा, उसमें से मैंने लिया है और इसको मैंने खुद ने आजमाया भी है और आप भी आजमाएं। बहुत लाजवाब नुस्खा है और बहुत शानदार है, क्योंकि मैं वही घरेलू नुस्खा आपको बताता हूँ जो कि हमारे घर में आसानी के साथ में उपलब्ध हो। तो सुहागा और मुलेठी आप किसी भी पंसारी से लाके इस चीज़ को, इनका पाउडर बना के और इसको किसी शीशी में महफूज रखें, क्योंकि खांसी, ज़ुकाम और सांस का चलना या बलगम का होना ये सबको परेशानी होती रहती है। हर घर में ये परेशानी होती है। तो डॉक्टर के जाने के बजाय अच्छा है कि ये सरल से फार्मूले से हमारी ये जो परेशानी है वो दूर हो जाए। तो उम्मीद है कि आप इसको अप्लाई करेंगे और इससे फ़ायदा उठाएंगे और अपने जो मिलने वाले हैं उनको भी इसको बताएंगे। और मैं इसी तरह आपके लिए रोज़ाना नई नई जानकारियाँ लाता रहा हूँ और लाता रहूँगा। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ। ओके, अल्लाह हाफिज़।